आज का जो मेरा टॉपिक है वो बेसिकली फ्लू के ऊपर है या इन्फ्लुएंजा के ऊपर है। चलो शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर कुरतुल रहमान। जो मेरा टॉपिक है नज़ला ज़ुकाम खांसी, ये बहुत ही आम लफ्ज़ हैं जिनको हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुनते हैं और बहुत आसानी से नज़रअंदाज कर देते हैं। जिस तरह हम इन चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं उस तरह आहिस्ता आहिस्ता ये क्रॉनिक की तरफ चली जाती हैं। बेसिकली फ़्लू है क्या? फ़्लू जो है वो इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है। ये आपको किसी से भी लग सकता है। अगर कोई बंदा जो है या कोई इंसान इस चीज़ में सफ़र कर रहा है तो अगर उसने स्नीज़ कर दिया है, बहुत आसानी से छींक दिया है या खांसी कर दी है और उसके जो पार्टिकल्स हैं वो पूरे हवा में फैल जाते हैं और वो आपको जल्दी से कैप्चर कर लेते हैं। अगर उसने ऐसे साफ़ किया अपने हाथों से बिना सैनिटाइज़ किए और किसी पेन को या किसी चीज़ को पकड़ लिया तो और वही पेन अगर आपने इस्तेमाल कर लिया तो आपको भी लग सकता है। जब आपको फ्लू हो या आप इन्फ्लुएंजा में हो तो मास्क ज़रूर वेयर करें क्योंकि आप अपने साथ साथ दूसरों को भी बचाएं। अब हम बात करते हैं कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। सिम्टम्स जो है इन्फ्लुएंजा के, जैसे कि आपको पता है कि कोविड और इन्फ्लुएंजा ज़्यादा इसके सिम्टम्स में फ़र्क नहीं है, बट इन्फ्लुएंजा में थोड़ी सी बिल्कुल माइनर सी है जो आपको कोविड और इन्फ्लुएंजा को डिफ्रेंशिएट करने में मदद दे सकता है। इन्फ्लुएंजा में सबसे पहले आपको स्नीजिंग होती है, यानी छींकें आना शुरू हो जाती हैं, जैसे हवा लगी, नोज़ जी एकदम से या तो सुन्न हो जाती है या तो हाइपर एक्टिव हो जाती है, यानी कि हाइपर रेड हो जाती है और आपको स्नीजिंग स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा आपको कफिंग स्टार्ट हो जाती है। कफिंग क्या है? कफिंग जो है हमारी बॉडी का एक रिएक्शन है कि आपके रेस्पिरेटरी में कोई चीज़ है, म्यूकस फंस जाता है, उसको बाहर निकालने के लिए बॉडी बार बार खांसी करती है यानी कफ करती है। उसके अलावा आपकी बॉडी पेन्स हो जाती हैं। जब आपकी कोई भी चीज़, आपकी इम्यूनिटी लो होती है तो आपकी बॉडी पेन स्टार्ट हो ही जाती हैं। उसके अलावा आपको फीवर है। फीवर क्या है जी? फीवर जो है वो हमारी बॉडी में एक टेम्परेचर होता है, हमारी अपनी बॉडी का एक टेम्परेचर 98 फ़ारेनहाइट। अगर उस टेम्परेचर यानी उस बॉर्डर लाइन से अगर आपका टेम्परेचर हाई हो जाता है तो मतलब है कि आप फीवर में सफ़र कर रहे हैं, तो फीवर आ जाता है। उसके अलावा स्टमक में पेन्स, नोज़िया, वॉमिटिंग, डायरिया भी आपको फेस करना पड़ता है। अगर थोड़ी सी एहतियात करें तो आपको इन सब सिम्टम्स से थोड़ी ज़्यादा दूर आप रह सकते हैं। जो बेसिकली ये सारा पीरियड जो है इन्फ्लुएंजा का वो 2 से 3 वीक तक का चलता है और खांसी अगर आपको है साथ में तो वो 1 वीक तक ज़्यादा चलता है। मतलब खांसी जो है नज़ला ज़ुकाम ख़त्म होने के बाद भी 1 वीक ले जाते क्योंकि उसने म्यूकस निकालना होता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी रेमेडीज़ क्या हैं। बेसिकली मैंने होम्योपैथिक में काफ़ी रेमेडीज़ ट्राई की, अपने पेशेंट्स को दी, मुझे उनका रिजल्ट मिला मगर उस तरह से नहीं मिला जिस तरह से मैं चाहती थी। मैंने डॉक्टर मसूद होम्योपैथिक फार्मास्यूटिकल का हीलिंग रेमेडी में से फ्लू हील HR5 ट्राई करवाया अपने पेशेंट्स को और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। जब मैंने इसकी मुकम्मल तहकीक की तो इसका जो कॉम्बिनेशन वो इंतहाई नफीस है। इसमें क्या कहते हैं, एंटीपायनियम है, एकोनाइट है, कैमोमेला है, उसके अलावा यूफ्रेजिया है, यूपिटोरियम है, जलसीमियम है, मेलिफोलियम है, एफिडेरा है, ये सब चीज़ें हैं। अक्सर ऐसा होता है कि अगर मैं इसकी मज़ीद करूँ तो ये आपकी रूट नोज़, अक्सर पेशेंट्स आते हैं जी रूट नोज़ में पेन है लेकिन उसके अलावा आइज़ में से पानी भी निकल रहा है, तो इस कॉम्बिनेशन में मुझे सारे सिम्टम्स मतलब मिल जाते हैं कि मैं पेशेंट्स को ईज़िली दे सकती हूँ। ये जैसे आपको पता है कि एकोनाइट है वो कि बेहतरीन है, जलसीमियम है वो भी बहुत अच्छा इफेक्ट देती है आपकी बॉडी पर, पूरी बॉडी पर ड्राइनेस, ट्रस्ट है। और इन्फ्लुएंजा में भी अक्सर पेशेंट ऐसे आ जाते हैं जिसमें जो कहते हैं कि जी मैं बहुत सैड रहता हूँ। अफ्रेडा जैसे आपको पता है कि अगर आप उसे पढ़ें तो वो बहुत अच्छी दवाई है इस चीज़ की। ये सारी चीज़ें जो है मतलब एक कंप्लीट पैकेज आपको एक बॉटल में मिल जाता है। ये अगर आप क्या कहते हैं इसको लेने का जो तरीका है वो बेसिकली मैं तो ये अपने पेशेंट्स को ये रेकमेंड करती हूँ या अपनी जो भी मेरे पास विजिट के लिए आते हैं उनको यही रेकमेंड करती हूँ कि जिस तरह आपको लगे कि आपका एनवायरनमेंट बदल रहा है, यानी कि आपका एनवायरनमेंट फ़ौरन चेंज हो रहा है, तो आपने क्या करना है जी, आपने 1 चम्मच इसका दिन में ले लें ताकि वो आपको प्रिवेंट कर सके। और अगर आप डिजीज़ में यानी कि आप सिम्टम्स के साथ सफ़र कर रहे हैं तो आप इसको सुबह दोपहर शाम 15 से 20 कतरे एक खाने के चम्मच में लें और गर्म पानी के साथ पी सकते हैं। उसके अलावा आप एक गर्म कप पानी का लें, अपनी ज़िंदगी में ये रूटीन बना लें कि आपने सुबह अगर चाय पीते हैं तो चाय को स्किप करें और एक गर्म कप पानी का ले लें, उसमें जलसीमियम के 5-6 कतरे लें या कैमोमिला के 5-6 कतरे लेके उसको अच्छी तरह मदर टिंचर के अच्छी तरह उसको मिक्स कर लें, उसका कहवा बनाएं और पिएँ और अपने बच्चों को भी दें। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ, मास्क पहने। खुदा हाफिज़।